तो स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में। तो देखिए आज मेरे पास जो है ये तूफान का हाई स्पीड पंखा है और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि ये चलने पे आवाज कर रहा है। आवाज दो तरीके का पंखा में आ सकता है। एक तो बैरिंग का आवाज हो सकता है और दूसरा सापट का हो सकता है। तो अभी आपको पहले ये पहचानना होगा कि ये आवाज किस चीज से आ रही है, या तो सापट से आ रही है या फिर बैरिंग से आ रही है। तो इसका सिंपल सा तरीका ये है कि आप पंखा को बंद करके सीधे हाथ से नचाओ। अगर उस टाइम पे आवाज आ रहा है पंखे में तो डेफिनेटली आपका बैरिंग खराब है, ठीक है। लेकिन अगर आपका पंखा मतलब बंद करके नचाने पे फ्री चल रहा है, कोई साउंड नहीं है, और जब आप इसमें सप्लाई देते हो तो आवाज कट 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 जा रहा है, मीन्स आपका सापट कटा हुआ है, ठीक है। सापट का प्रॉब्लम है और इस पंखे में भी सापट का ही प्रॉब्लम है। ये बंद करके चलाने पे आवाज नहीं आ रहा है और जब इसे बिजली का सप्लाई इसमें देता हूं तो ये आवाज करता है। अब देखिए यहाँ पे सापट आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ, ये सापट रहा, नीचे वाला सापट है जो कि कटा हुआ है, देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से कटा हुआ है और इसी की वजह से इसमें आवाज आ रहा है कट कट कट, ठीक है। तो इसको ठीक करने का या तो आप सापट चेंज कर दो, या अगर नहीं चेंज कर सकते हो, थोड़ा बहुत कटा हुआ है, तो आप पंच कर सकते हो। देखो मैंने पंच किया, अभी इसे अच्छे तरीके से इसे गोंद दिया है। एक पंच वाला टोपन था उससे मैंने इसको गोंदा है और अभी अगर इसको चलाऊंगा तो ये हमारा हो चुका है, अच्छे तरीके से चलेगा।